Good morning, student. How are you? Student, today I am going to teach you subject English class LKG. बेटा आज हम लोग इस वीडियो में कॉपीराइट करेंगे, ठीक है? कॉपीराइट करेंगे इंग्लिश की। बेटा हम बुक में वावेल A-E-I पढ़ा चुके हैं और कॉपी में लिखवा भी चुके हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं दिया हुआ है, राइट द 5 वर्ड्स साउंड ऑफ वावेल्स A-E-I, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो मैं आपको बुक में A-E-I वावेल साउंड जो है उसको पढ़ा चुके हैं, कॉपी में राइट भी करा चुके हैं। आज हम लोग क्या करेंगे बेटा, A-E-I तीनों के 5 वर्ड हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग डेट और क्लास वर्क लिखते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं लिखना, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम लोग CW राइट करेंगे, ठीक है। आज की डेट है बेटा 10 मंथ 11 ईयर 2020, ठीक है बेटा। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है A-E-I, ठीक है। इसी को आपको देख के बेटा लिखना है। ए के वर्ड यहाँ लिखेंगे, मैंने यहाँ पे लिख दे रहे हैं हम, ठीक है। यहाँ पे ए के वर्ड लिखेंगे, यहाँ पे ई, ठीक है, यहाँ पे आई, ठीक है ना। A-E-I मैं पढ़ा चुकी हूँ। इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे बेटा कि एक साथ वर्ड लिखेंगे। A-E-I जो वावेल A-E-I है, 3 वावेल हम लोग पढ़े हैं, उसको एक साथ 5 वर्ड यहाँ पे राइट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग लिखते हैं बेटा। सबसे पहले वावेल ए के वर्ड लिखेंगे, ठीक है। C-A-T, कैट, जिसके वर्ड में सिर्फ वावेल ए आएगा, तो ए के इस लाइन में हम लोग लिखेंगे, ई वाला इसमें और आई का इसमें, ठीक है। तो कैट, V-A-N, वैन, R-A-T, रैट, B-A-T, बैट, C-A-R, कार। बेटा ये आपका 5 वर्ड यहाँ पे हम राइट कर दिए, 1 2 3 4 5 वावेल ए के। इसमें देखिए ए है, सब में ए दिख रहा है, बाकी जो वर्ड है ये आपका कॉन्सोनेंट है। अब हम लोग चलते हैं बेटा वावेल ई की तरफ। वावेल ई के वर्ड लिखेंगे, जिसके बीच में वावेल ई आएगा सिर्फ, ठीक है। तो वावेल ई में आपको हम बुक में पढ़ा चुके हैं, उसमें से आपको लिखना है। यहाँ सबसे पहले हम लिखेंगे H-E-N, hen, T-E-N, ten, अगला है P-E-N, पेन, N-E-T, नेट। लास्ट हमारा है वावेल ई के वर्ड सेल, C-E-L-L, 2 बार एल हम लिखेंगे इसलिए डबल एल बोलेंगे। सेल मीन्स होता है फ़ोन, नेट मीन्स जाल, पेन तो जानते हैं 10 नंबर भी है, और हैन, ठीक है। तो जो बेटा फर्स्ट लेटर आप कैपिटल लिखेंगे, और जो इसके फर्स्ट लेटर के बाद जो लेटर लिखना है आपको स्मॉल लेटर लिखेंगे, ओके। तो बेटा ये हमारा रहा वावेल ई के वर्ड। अब हम लिखेंगे
आई के वर्ड, वावेल आई के। यहाँ पे हम 3 पूछे थे, ए ई आई, तो आपको ए ई हम लिख कर बता दिए। अब वावेल आई के वर्ड हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए बेटा, वावेल आई के वर्ड आप बताइए ज़रा, तो क्या लिखना है जिसमें आई आएगा। ए का तो हम लिख लिए, उसमें ए नहीं आएगा और ई भी नहीं आएगा, सिर्फ ओनली आई आएगा वावेल। तो फर्स्ट नंबर हम लिखेंगे पिन, पी आई एन, पिन। रिंग, रिंग मीन्स होता है बेटा अंगूठी, आर आई एन जी, रिंग, ठीक है। अब लिखेंगे जिप, जिप मीन्स होता है चैन, जेड आई पी, क्या हुआ, जिप। यहाँ पे लिखेंगे लिप्स, लिप्स मीन्स बेटा होता है ओठ, आपका ओठ होता है ना, ओठ, उसी को, एल आई पी एस, ये हमारा लिप्स, ठीक है। अब लिखेंगे पिग, पी आई जी, पिग। बेटा ये आपका वावेल ए ई आई के वर्ड हम लिखकर बता दिए, ठीक है। इसको बेटा आपको क्या करना है, लर्न करना है और अपनी कॉपी में राइट करना है, सेम ऐसे ही अपनी कॉपी में राइट करेंगे और लर्न करेंगे, ओके। बेटा यहाँ पे देख रहे हैं ना, वावेल ए लिखे हैं, ये ई और ये आई, तो इसमें हम वावेल ए के वर्ड लिखे, यहाँ पे ई के और यहाँ पे आई के, इसमें से आपको लर्न करना है, ओके। थैंक यू।